चलिए जानते हैं कि वेंटिलेटर क्या होता है और मरीजों को किस प्रकार से काम आता है। वेंटिलेटर एक मशीन है जो रोगी को सांस लेने में मदद करती है। इसके लिए मुंह, नाक या गले में एक छोटे से कट के माध्यम से एक ट्यूब सांस नली में डाली जाती है। इसे मैकेनिकल वेंटिलेशन भी कहा जाता है। मैकेनिकल वेंटिलेशन की जरूरत तब पड़ती है जब कोई रोगी प्राकृतिक तरीके से अपने आप में सांस लेने में सक्षम नहीं होता है। वेंटिलेटर की मदद से हम फेफड़ों में ऑक्सीजन भेज सकते हैं, शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड निकाल सकते हैं। वेंटिलेटर लोगों को आसानी से सांस लेने में मदद करता है। वेंटिलेटर उन लोगों के लिए सांस लेना संभव बनाता है जिन्होंने खुद से सांस लेने की क्षमता खो दी है। वेंटिलेटर से किसी भी प्रकार की बीमारी का इलाज नहीं किया जा सकता, बल्कि इसका उपयोग केवल रोगी को सांस लेने में सहायता के लिए किया जाता है। इस प्रकार की और जुड़ी हुई जानकारी देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें और आपसे हाथ जोड़कर अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।